एक पुराने मकान में रखी एक वॉशिंग मशीन रात को अपने आप चलने लगती थी। कपड़े नहीं बल्कि खून से सिने चिथड़े घूमते दिखाई देते थे। कहा जाता है उसमें एक चुड़ैल की आत्मा बसी थी, जिसे धोबी ने मारकर उसी मशीन में ठूंस दिया था। अब जब भी कोई उसमें कपड़े धोता, मशीन से भयानक चीखें गूंजती और कपड़ों के साथ उसका खून निकल आता। एक रात मालिक ने झांका और मशीन से चुड़ैल ने उसका सिर अंदर खींच लिया। लाइक कमेंट